हर हफ्ते बच्चे को जुकाम और खांसी हो रही है। हो सकता है कि ये सिर्फ कोल्ड ना हो, फ्लू हो सकता है। कोल्ड में अक्सर हल्का बुखार, नाक बहना, छींक और हल्की खांसी होती है। फ्लू में तेज बुखार, शरीर दर्द, थकान और सिर दर्द जल्दी शुरू हो जाता है। अगर बुखार 3 दिन से ज्यादा रहे या सांस लेने में तकलीफ हो, तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। अपने बच्चे को फ्लू से बचाएं। वैक्सीन और समय पर देखभाल जरूरी है।